एक बार की बात है, एक चिड़िया अपने घोंसले में अपने बच्चों के साथ रहती थी। एक दिन घोंसले के पास एक बड़ा सांप आ गया और चिड़िया के बच्चों को खाने की कोशिश करने लगा। चिड़िया ने साहस नहीं खोया और सांप से लड़ने लगी। उसने अपनी चोंच से सांप को मारा और उसे घोंसले से दूर भगा दिया। इस प्रकार चिड़िया ने अपने साहस से अपने बच्चों को बचाया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि संकट के समय में भी साहस और हिम्मत से काम लेना चाहिए। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।